जी बहुत बहुत शुक्रिया। देखो ऑलरेडी एक्सपेल बारिशों का लाइव इलाकों में स्नोफॉल नॉर्थ और नॉर्थ ईस्ट में तो बारिशों का सिलसिला तो खत्म रहा, लेकिन कल शाम से जो है तेज हवाओं का सिलसिला रहा पूरे वैली के अंदर। और ये ऑलरेडी फोरकास्ट था खासकर 26-27 को। तो आज भी पूरे नॉर्थ इंडिया के अंदर जो है तेज हवाएं चल रही हैं। हवाओं का सिलसिला जो है आज डे टाइम रह सकता है, खासकर कुछ एक जगहों तक, कुछ एक जगहों पर लेट आफ्टरनून तक। तो ये हवाओं का सिलसिला जो है थोड़ा रहने के चांसेस हैं अक्रॉस नॉर्थ इंडिया जो है ये हवाएं चल रही हैं। तो अभी थोड़ा सा टेम्परेचर भी बढ़ रहा है और उसके साथ साथ वेदर एक्टिविटी भी थोड़ा सा था। साउदर्ली विंड्स 50 नॉट तक की विंड स्पीड आज के लिए भी दिखा रहा है। तो ये सिलसिला जो है रहेगा, लेकिन इसमें थोड़ा सा प्रिकॉशन लेने की जरूरत है आम लोगों को। जो छत वगैरह हैं ये उड़ सकते हैं, इसी तरह कच्चे मकानों के जो टेम्परेरी शेड से वगैरह हम रखते हैं वो उड़ सकता है। उसी तरह तारों का या बाकी चीज़ें हैं, पुराने पेड़ वगैरह ये भी गिरा सकते हैं। और इसी तरह जो शिकारा राइडिंग हो, बोटिंग वगैरह हो, खासकर नदी के अंदर या नदी नालों के अंदर या जो मानसबल लेक के अंदर हो, तो ये चीज़ें जो है आज थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए ताकि कोई आपको और इंसिडेंट ना हो। और बिल्कुल और आज का थोड़ा सा रहेगा आज। और मौसम वैसे ड्राई ऐसे कुछ है नहीं है, लेकिन बाद दोपहर थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी अब सीजन शुरू हो गया है, खासकर लगभग शुरू होने वाला है मई के महीने में। तो इन महीनों में थोड़ा सा तेज हवाओं का सिलसिला या थंडरस्टॉर्म एक्टिविटी खासकर बाद दोपहर या कुछ एक जगहों पे झालाबारी, ये चीज़ें जो है आम देखी जाती हैं खासकर अप्रैल मई के महीने में। तो अभी वही सीजन जो है लगभग शुरू हुआ है। और उसके साथ साथ जो वेदर फोरकास्ट है फिलहाल 6 अप्रैल तक ऐसे कुछ सिग्निफिकेंट वेदर एक्टिविटी नहीं है, कोई मेजर रेनफॉल या स्नोफॉल का नहीं है। तो वेदर जो है अब दिन ब दिन बेहतर होगा और डे टाइम टेम्परेचर में भी इजाफा देखने को मिल सकता है और शबाना जो दर्जा है देखने को मिल सकता है अक्रॉस जम्मू कश्मीर। Gel, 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 gel.